समुद्र के बीचों बीच है बर्म्यूडा ट्रायंगल। वो जगह है जहां से जहाज और हवाई जहाज अचानक गायब हो जाते हैं। कई सालों से लोग इसे रहस्यमय शक्तियों या एलियंस का काम मानते हैं, लेकिन असल में ये क्षेत्र समुद्री तूफानों और तेज वायुमंडलीय बदलावों की वजह से खतरनाक माना जाता है। क्या ये सच में एक मिस्ट्री है या सिर्फ विज्ञान की समझ से बाहर एक फेनोमेनन? जानने के लिए जुड़े हमारे चैनल से।